उसके बाद है यू बी, अ और ब क्या बन गया अब, यू बी अब, सी यू बी कब, आर यू बी रब, टी यू बी टब, एच यू बी हब, डी यू बी डब। फिर है यू एम अम, यू एम अम, एस यू एम सम, आर यू एम रम, जी यू एम गम। ठीक है। फिर है हमारा यू पी अप, यू पी अप, सी यू पी कप, पी यू पी पप, एच यू पी हप। अब हम इसे दोबारा पढ़ेंगे। यू जी अग, बी यू जी बग, एम यू जी मग, जे यू जी जग, एच यू जी हग, आर यू जी रग, यू बी अब, सी यू बी कब, आर यू बी रब, टी यू बी टब, एच यू बी हब, डी यू बी डब। फिर है यू एम अम, एस यू एम सम, आर यू एम रम, जी यू एम गम, यू पी अप, सी यू पी कप, पी यू पी पप, एच यू पी हप। ऐसे ही आज सब बच्चे इसे बोल बोल के लिखेंगे। बोल बोल के लिखोगे तो साथ साथ आपको लर्न भी होता जाएगा। ओके।